सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको यहाँ पर 3 ब्लूटूथ स्पीकर के साउंड टेस्ट और वाटर टेस्ट दिए हैं, तो आप वीडियो को पूरा देख लें। ये तीनों स्पीकर काफ़ी बढ़िया है। पहला स्पीकर है मी आउटडोर स्पीकर और Xiaomi ने इसे इंडिया में लॉन्च कर दिया है 1399 रुपये में। दूसरा स्पीकर जो है वो है बोट 170 पोर्टेबल स्पीकर है और ये भी IPX की रेटिंग के साथ में आता है। इसका प्राइस है 1299। और तीसरा जो स्पीकर है वो है इन्फिनिटी फ्यूज 100, ये आता है 1299 रुपये में और ये भी IPX की 7 की रेटिंग के साथ में आता है। तो तीनों स्पीकर के मैंने आपको यहाँ पर वाटर टेस्ट और साउंड टेस्ट दिए हैं कि तीनों स्पीकर में से बढ़िया कौन सा है। तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर है, बट मैंने आपको यहाँ पर तीनों के डिटेल्स दे दिए हैं। साउंड क्वालिटी कैसी है और वाटर टेस्ट यहाँ पर मैंने आपको दे दिया है। तो दोस्तों, ये जो हमारा मी आउटडोर ब्लूटूथ स्पीकर है, अब हम इसे ऑन करेंगे और अपने मोबाइल के साथ पेयरिंग करेंगे। तो यहाँ पर पावर ऑन ऑफ का बटन है, तो ये जो बटन है आपको इसे प्रेस करना है और इसे ऑन करना है। तो हमने ऑन कर लिया है और यहाँ पे ब्लू कलर का जो लाइट है वो ब्लिंक कर रहा है। तो अब आपको इस स्पीकर को अपने मोबाइल के साथ पेयरिंग करना है। तो हमने यहाँ पे ब्लूटूथ को ऑन कर लिया है और यहाँ पर अवेलेबल डिवाइस में दिखा रहा है और ये मांग रहा है कि अब ये पेयरिंग के लिए रेडी है मी आउटडोर ब्लूटूथ स्पीकर। तो यहाँ पर हम पेयरिंग पर क्लिक करते हैं। तो हमारा जो स्पीकर है वो ऑन हो चुका है और हमारे मोबाइल के साथ पेयरिंग हो चुका है। मी आउटडोर ब्लूटूथ स्पीकर इन यूज फॉर कॉल्स एंड मीडिया प्लेबैक बैटरी लेवल 70%। तो चलिए यहाँ पर हम म्यूजिक ऑन करते हैं और आपको बताते हैं कि यहाँ पे बेस कैसा आपको प्रोवाइड किया गया है, साउंड क्वालिटी कैसी है। Wake me, it's way too early, but I don't care. You're not faking, your head so cunning. तो चलिए यहाँ पर म्यूजिक को प्ले करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर ये वाटर रेसिस्टेंट है या नहीं है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे पानी पड़ा हुआ है। तो ये वाटर अब मैं इसमें डालूंगा और देखूंगा कि क्या ये खराब होता है या नहीं है।
जी हाँ, काफ़ी बढ़िया से काम कर रहा है। मैंने यहाँ पर फिर से वाटर के कुछ ड्रॉप डाले और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। IPX की 5 रेटिंग के साथ में आता है और ये वाटर रेसिस्टेंट है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए पावर को ऑन कर लेते हैं यहाँ पर और फिर पेयरिंग करेंगे अपने मोबाइल से। तो ये है पावर ऑन और ऑफ का बटन, तो चलिए हम इसे प्रेस करते हैं। तो पावर हमने ऑन कर लिया है और यहाँ पर इंडिकेटर लाइट ब्लिंक हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो ब्लू कलर का। तो ये पेयरिंग के लिए रेडी है। तो मोबाइल ले लेते हैं और अब यहाँ पर हम अपना ब्लूटूथ वाला ऑप्शन ऑन कर लेते हैं मोबाइल का, और अब हम सर्च करेंगे ये जो स्पीकर है। तो दोस्तों हमारे मोबाइल ने सर्च कर लिया है बोट स्टोन 170 और इसके अंदर में अभी 70% बैटरी रिमेनिंग है, अगर आप देख सकते हो यहाँ पे दिख रहा है। तो चलिए अब यहाँ पर हम बहुत सारे म्यूजिक सुनेंगे और आपको बताएंगे कि इसका बेस कैसा है और साउंड क्वालिटी आपको कैसी दी गई है। I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. तो दोस्तों अब हम यहाँ पर डालेंगे वाटर ड्रॉप स्पीकर पे और देखेंगे कि क्या ये ख़राब होता है या नहीं है, क्योंकि IPX की 6 की रेटिंग के साथ में आता है। तो ये वाटर रेसिस्टेंट है और यहाँ पर हमारे सामने वाटर रखा हुआ है। तो यहाँ पर म्यूज़िक ऑन करेंगे और उसके बाद इसके ऊपर वाटर डालेंगे और देखेंगे कि यहाँ पर वाटर डालने के बाद ये ख़राब होता है या नहीं है, इसकी साउंड क्वालिटी और बेस कैसी रहती है। तो चलिए यहाँ पर म्यूज़िक को ऑन करते हैं और उसके बाद ये वाटर जो है इसके ऊपर डालते हैं। In my face, you're amazing. Just not too often, give me that look. Now we back, put me in the coffin. Now you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you overjoyed. I'm your Paris, you're my heaven, yeah, we set the Troy. La-di-da-di-da-di. Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh.
तो दोस्तों अब हम स्पीकर को ऑन करेंगे और अपने मोबाइल के साथ यहाँ पर पेयरिंग करेंगे। तो पावर ऑन और ऑफ का बटन है, तो चलिए हम इसे ऑन कर लेते हैं। तो हमने इसे ऑन कर लिया है और यहाँ पर लाइट ब्लिंक हो रहा है। तो अब ये पेयरिंग के लिए रेडी है। तो हम अपना मोबाइल लेंगे और यहाँ पर ये जो स्पीकर है इसे हमें सर्च करना है। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना ब्लूटूथ ऑन कर लेना है मोबाइल का। तो मैं अपना ब्लूटूथ मोबाइल को ऑन कर रहा हूँ और यहाँ पर देखते हैं कि अवेलेबल डिवाइस में क्या दिखा रहा है। तो हमारा जो स्पीकर है इन्फिनिटी फ्यूज 100 यहाँ पर शो कर दिया है। तो अब हम इसे पेयरिंग करेंगे। तो हमने इसे यहाँ प्रेस किया और अब ये पेयरिंग हो रहा है। तो दोस्तों हमने स्पीकर को कनेक्ट कर लिया है और इसके अंदर में अभी 60% बैटरी रिमेनिंग है। इन यूज फॉर कॉल्स एंड मीडिया प्लेबैक बैटरी लेबल 60%। तो चलिए यहाँ पर हम बहुत सारा म्यूजिक सुनेंगे और आपको बताएंगे कि आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी और बेस कैसा दिया गया है। think you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry.
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि मैंने यहाँ पर तीनों स्पीकर के आपको वाटर ड्रॉप टेस्ट और साउंड टेस्ट आपको दे दिए हैं। पर्सनली बताऊं तो मुझे Xiaomi का मी आउटडोर स्पीकर काफ़ी बढ़िया लगा 1399 रुपये में, और ये अभी हाल फिलहाल लॉन्च हुआ है, ब्लूटूथ 5.0 के साथ में आता है। वैसे बोट के 170 स्पीकर भी काफ़ी बढ़िया है और इन्फिनिटी फ्यूज भी बढ़िया है, बट ये आते हैं ब्लूटूथ 4.2 के साथ में। दोनों स्पीकर 1299 रुपये में आते हैं, तो ये आपको देखना पड़ेगा कि आपके लिए कौन सा बेटर रहेगा। वैसे मैं बताऊं तो मुझे Xiaomi का मी आउटडोर ये जो स्पीकर है काफ़ी बढ़िया लगा 1399 रुपये में। तीनों का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप परचेज कर सकते हो।